भाई अजमल ये किधर से आ गया, ये मैंने कहाँ से कमाया? भाई चेक करो भाई, ये सही कमाया गलत कमाया, ये अगर मेरे बच्चे के खून में चला गया, अगर गलत है तो ये तो इसको नाफरमान बना देगा। हाँ, ये मेरी बीवी के खून में चला गया तो वो तो बेवफाई करेगी मुझसे। ये खून, ये माल मेरे घर में आया, अरे अरे देखो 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 देखो, इस माल के आने से ऐसा ना हो कि अल्लाह चोर डाकुओं को मेरे घर की तरफ मुतवज्जे कर दे, वो घर में आए और पता नहीं क्या करके चले जाए। चेक करो ये कहां से आया, ला इलाहा, ये चेक करो ये कहां से आया, ला इलाहा, ये चेक करो ये कहां से आया। अब ये सही आया